हर किसी को अपनी गाड़ी से प्यार होता है, लेकिन उस गाड़ी को चलाए रखने वाला मैकेनिक किसी को याद नहीं रहता। हाथ हमारे ऑयल और ग्रीस से भरे होते हैं, लेकिन दिल में ईमानदारी भी होता है। लोग बोलते हैं कि कितना कमा लेते हो भाई, पर कभी कोई ये नहीं बोलता थक गए हो क्या भाई। हाँ, हम मैकेनिक हैं, न तो न्यूज में आते हैं ना ही हेडलाइंस में, पर जब भी कोई गाड़ी स्टार्ट होती है तो उसमें हमारी मेहनत की आवाज आती है।